दोस्तों, आज का मेरा जो वीडियो है वो सांस से संबंधित बीमारियों पर आधारित है, जैसे कि खांसी होना, सांस फूलना, ब्रोंकाइटिस या दमा इत्यादि। दोस्तों, इस वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक ज़रूर देखिएगा। इसमें मैं आज आपको कुछ महत्वपूर्ण टिप्स और मुद्राएं बताने वाली हूँ, जो कि अस्थमैटिक पेशेंट को बहुत अधिक लाभ देंगी। दोस्तों, जैसा कि हम जानते हैं, अकॉर्डिंग टू आयुर्वेद, अस्थमा कफ और वात दोषों के बिगड़ने से होता है, लेकिन इसके और भी प्रमुख कारण हैं, जैसे कि आनुवंशिकता। माँ बाप से यह बीमारी बच्चों में आ जाती है। इसका दूसरा कारण है स्ट्रेस और इसका तीसरा प्रमुख कारण है पॉल्यूशन। जैसा कि हम जानते हैं, सभी शहरों में आजकल पॉल्यूशन बहुत अधिक है। पॉल्यूशन की वजह से सांस से संबंधित बीमारियां बढ़ती जा रही हैं। पहले यह एलर्जी में कन्वर्ट होती है और भी धीरे धीरे यह एलर्जी अस्थमा में कन्वर्ट हो जाती है। दोस्तों, अस्थमैटिक पेशेंट के जो लंग्स हैं वो काम नहीं करते हैं और जो श्वसन नली है उसमें कई बार सूजन आ जाती है या जो सांस नलिका है वो कई बार सिकुड़ जाती है। दोस्तों, इसकी वजह से अस्थमैटिक पेशेंट को खांसी या घर घर की आवाज़ होती है और सांस लेने में परेशानी होती है। आइए देख लेते हैं वो 5 मुद्राएं कौन सी हैं जिसके करने से अस्थमैटिक पेशेंट को बहुत अधिक लाभ मिलता है। इसमें से पहली मुद्रा है लिंग मुद्रा, सूर्य मुद्रा, पृथ्वी मुद्रा, श्वसनी मुद्रा और अस्थमा मुद्रा। दोस्तों, इनमें से मैं सूर्य मुद्रा, लिंग मुद्रा और पृथ्वी मुद्रा पर पहले ही वीडियो बना चुकी हूँ। उनका लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में नीचे दे दूँगी। आइए देख लेते हैं आपकी श्वसनी मुद्रा किस प्रकार करनी है। इसमें सबसे छोटी उंगली अंगूठे के सबसे निचले भाग में, अनामिका मध्य में और जो आपकी मध्यमा उंगली है वो अंगूठे के अग्रभाग पे टच होगी। इस प्रकार से श्वसनी मुद्रा बन जाती है। इसमें तर्जनी उंगली बिल्कुल सीधी रहेगी। इस मुद्रा को आप सुबह 10 मिनट, शाम को 10 मिनट करिए। इस मुद्रा करने से आपका आकाश तत्व, अग्नि तत्व, जल तत्व और पृथ्वी तत्व, ये चारों तत्व बैलेंस होते हैं। आइए देखते हैं अस्थमा मुद्रा। इसमें आपकी जो मिडल फिंगर है उसको मोड़ लीजिए, बाकी सभी उंगलियां आपकी सीधी रहेंगी। मध्यमा उंगली को आप एक दूसरे से प्रेस कर दीजिए। इस प्रकार से आपका जो आकाश तत्व है वो संतुलित होता है, जिससे चेस्ट में स्पेस बनता है और मरीज को सांस लेने में आसानी होती है। दोस्तों, अस्थमैटिक पेशेंट्स को रेगुलर एक्सरसाइज, व्यायाम जरूर करना चाहिए। साथ ही सोते वक्त आप बाएं करवट लेटेंगे तो बहुत अधिक लाभ मिलेगा। इसके साथ ही कुछ बातों का ध्यान रखना चाहिए, जैसे कि दूध या दूध से संबंधित पदार्थों को नहीं लेना चाहिए, जैसे दूध, दही, मट्ठा, पनीर इत्यादि। यदि आप दूध का सेवन करते हैं तो उसमें हल्दी का प्रयोग अवश्य करें। साथ ही आप स्टीम लें, उसमें अजवाइन डालकर अगर आप स्टीम लेते हैं तो वह भी अस्थमैटिक पेशेंट को बहुत अधिक लाभ देता है। आशा है दोस्तों आपको मेरा ये वीडियो पसंद आया होगा। धन्यवाद। लाइक, शेयर